आज बड़े दिनों बाद व्हाट्सएप पे डीपी खुद की लगाई है। क्या बताऊं तेरी सारी फोटोज डिलीट करके, क्या गजब की नींद आई है। आज तेरे होने या ना होने का कोई असर नहीं होता है। आज तेरे होने या ना होने का कोई असर नहीं होता है। आज जा तू 24 घंटे ऑनलाइन रह ले, मुझे फर्क नहीं पड़ता है। आज तूने नहीं पूछा लेकिन मैंने खाना खाया है। आज सुबह तेरा कॉल नहीं था, मेरी माँ ने मुझे जगाया है। शुक्रिया तेरा कि आज राजा बेटा हुआ हूँ फिर से। इन बाबू जानू शोनाओं से दूरी है। ये कुछ बातें हैं जो बेकार है लेकिन